क्या आपको पता है कि डायमंड रेन कहाँ होती है? और क्या आपको पता है कि सूरज की आवाज़ कैसी है? ऐसे ही गजब फैक्ट आप इस वीडियो में जानेंगे। दोस्तों, कई बार पेरेंट्स से पैसे मांगने पर वे कहते हैं यहाँ पैसों का कोई पेड़ नहीं लगा या पैसों की कोई बारिश नहीं हो रही जो तुम्हें हर समय पैसे देते रहूं। लेकिन ब्रह्मांड में कुछ जगह ऐसी भी है जहाँ पैसे तो छोड़िए, हीरे यानी डायमंड की बारिश होती है। सैटर्न और जुपिटर ऐसे ही दो ग्रह हैं यहाँ के वातावरण में बड़ी मात्रा में कार्बन मौजूद है और जब मौसम में बदलाव की वजह से कार्बन पर बिजली गिरती है तो वह बिल्कुल हार्ड होकर ग्रेफाइट बन जाता है और नीचे गिरने लगता है। यहाँ एटमॉस्फेरिक प्रेशर उसे तब तक हार्ड बनाता जाता है तब तक कि वो डायमंड ना बन जाए और इस तरह वहाँ हीरो की बारिश होने लगती है। दोस्तों, क्या आपको पता है कि सूरज की आवाज़ कैसी है? आज मैं आपको सूरज की आवाज़ बताऊंगा, तो सुनिए। दोस्तों, ये आवाज़ ओम जैसी लग रही है। आपको तो पता ही होगा, पुराने ग्रंथों में सूरज को देवता माना गया है। तो है ना ये अमेजिंग फैक्ट। दोस्तों, मैं आपको एक ऐसा वर्ल्ड रिकॉर्ड बताने जा रहा हूँ जो बहुत ही ज़्यादा अजीब है। ये वर्ल्ड रिकॉर्ड लास वेगास के रहने वाले एड्रिया स्टैंडर्ड ने मार्च 2012 को बनाया था। इस व्यक्ति ने 3.63 मीटर लंबे तार को अपने मुंह से अंदर घुसाकर नाक से निकाला था। उन्होंने यह ज़बरदस्त रिकॉर्ड बनाया था। है ना ये अमेजिंग वर्ल्ड रिकॉर्ड।